أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الهشير والنخل باسقات لها طلع نضيد ورزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الليكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال تعالى في مقام آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برادران اسلام دینی ملی بھائیوں اور پردہ نشین اسلامی بہنوں ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے جس نے اسلام جیسا پاکیزہ نظام ہمیں عطا کیا اور اس کے بعد درود و سلام نازل ہوں اللہ کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں اور رسولوں پر بالخصوص ہم سب کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مختصر سے حمد و صلوات کے بعد آج کے خطبہ جمعہ کی مناسبت سے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ اسراء آیت نمبر 36 کی تلاوت کی گئی اور صحیح مسلم کے حوالے سے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھی گئی
इन दोनों की मुनासिबत से आज के दर्स का उन्वान होगा गीबत और जबान की तबाहकारियां। हजरत ग्रामी समाज और माशरे के अंदर कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनकी संगीनी का एहसास लोगों के अंदर नहीं है। उन्हीं गुनाहों में से एक गुनाह गीबत भी है। गीबत का माना क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत की तारीफ क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया कि जिक्र का अखाका बिमा यकरा। गीबत कहते हैं किसी की गैर मौजूदगी में उसके मुतालिक कोई ऐसी बात कहना जिसको वो नापसंद करे। हमारा कोई भाई हमारी मजलिस में मौजूद नहीं है, उसके बारे में हम कोई ऐसा तबसरा करते हैं, कोई ऐसी बात कहते हैं कि अगर वो सुन ले तो उसे नापसंद करे, यही गीबत है। जब ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की तो सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी अगर वो नफ्स वो खामी उस भाई के अंदर मौजूद है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यही तो गीबत है, अगर उसके अंदर मौजूद नहीं है तो ये बुहतान है, जो उससे भी बड़ा जुर्म है। गीबत की तारीफ जानने के बाद हम और आप चूंकि इस्लामी तालीमात पे अमल पैरा होने का दावा करते हैं, हम ये जान लें कि इस्लाम ने एक मुसलमान की क्या तस्वीर पेश की है। मैं दो तीन दलाइल आपके सामने रखता हूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अबू दाऊद की रिवायत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल मुमिन मिरातुल मोमिन, कि मोमिन मोमिन के लिए आईना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुख्तसर जुमले के अंदर इतनी सारी बातें कह दी कि हदीस की शुरुआत का अगर आप मुताला करें तो आप हैरत में पड़ जाएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने मुख्तसर जुमले के अंदर कितनी सारी बातें अपनी उम्मत के सामने रख दी। आईने की खसूसियात आप देख लें, आईने के सामने जब आप ठहरते हैं तो आपकी अच्छाई और आपकी बुराई आईना बयान करता है। जैसे ही आईने से आप हटते हैं आईना आपके ताल्लुक से तबसरा नहीं करता। ये मिसाल एक मोमिन की होनी चाहिए कि मोमिन आदमी अगर सामने है तो आप उसके अंदर पाई जाने वाली खामी का उसके सामने तबसरा करें, और जैसे ही आप उससे हटते हैं तो आपको उसके ताल्लुक से खास तौर से उसके नकायत और उजूर के ऊपर गुफ्तगु करने का इस्लाम हक नहीं देता। दूसरी खसूसियत आप देखें कि जब आईने के सामने हम खड़े होते हैं तो जितनी अच्छाई जितनी बुराई रहती है आईना उतना ही बयान करता, उससे ना तो कम बयान करेगा ना ज्यादा बयान करेगा। एक मुसलमान के अंदर भी यही सिफत होनी चाहिए कि जितना उसके अंदर खामी है या जितनी खूबी है उतना ही उसके सामने बयान करे आईने की तरह। तीसरी बात आप देखें, आईने के सामने एक गरीब आदमी भी जाकर खड़ा होगा तो पूरी शफाफियत के साथ अमानतदारी के साथ आईना उसका हुलिया बयान करेगा, उसकी अच्छाई को भी बयान करेगा उसकी बुराई को भी बयान करेगा। बेईमानी यही मिसाल एक मोमिन की होनी चाहिए। आम तौर पे हमारे समाज के अंदर क्या है, एक अगर बड़ा आदमी है तो उसकी कमियों को लोग हुनर बताते हैं, उसकी बुराइयों को उसका हुनर बना करके पेश करते हैं, और समाज के अंदर अगर कोई कमजोर आदमी है तो उसकी अच्छाइयों को भी आय बना करके पेश किया जाता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस के अंदर बताया कि जिस तरह से अमीर और गरीब के सामने आईना बेझिझक उसकी अच्छाइयों और बुराइयों को अपने इंसाफ के साथ बयान करता है, यही मिसाल एक मुसलमान आदमी की होनी चाहिए। इस रिवायत की यह बात मालूम हुई कि हम मुसलमान के पीछे उसकी बुराइयों पर तबसरा नहीं करेंगे, उसको अलग के लिए बयान करेंगे। अगर हमको बयान करना है, हम अमानतदार हैं तो उसके सामने बयान करेंगे। दूसरी रिवायत आप देखें, सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस के रावी हजरत अबू बकरा कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर खुतबा दिया, और उस खुतबे के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
दीन की जो बुनियादी तालीमात थी, जो असासी और अहम तालीमात थी, उनको बयान किया। उन्हीं ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात भी बयान फरमाई, अला इन दिमाकुम व अमवालकुम व अराजकुम हरामुन अलैकुम कहुरमति यौमिकुम हाजा फी शहरिकुम हाजा व फी बलदिकुम हाजा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान का खून, एक मुसलमान का माल, एक मुसलमान की इज्जत और आबरू काबिले एहतराम है, जैसा कि ये शहर काबिले एहतराम है, ये महीना काबिले एहतराम है और ये दिन काबिले एहतराम है। आप पढ़ें अब्दुल्लाह इब्ने उमर वगैरह की रिवायत है इब्ने माजा के अंदर कि खाने काबा का जितना हम एहतराम करते हैं, उससे कहीं ज्यादा एहतराम एक मुसलमान का दूसरा मुसलमान करे, ये हमारी शरीयत का मतलब है। तो गीबत इस्लाम के अंदर नाजायज है और यह ऐसी बुराई है कि बाज बुराइयों का ताल्लुक इंसान की जात से होता है। यह ऐसी बुराई है जो मुतादी है, इसके नुकसान इंफरादी जिंदगी से लेकर के इज्तिमाई जिंदगी पर भी मोहित होते हैं। इंशाल्लाह अभी मैं आगे बयान करूंगा। बुनियादी नुकसान और आपको गौर करना है कि गीबत की बीमारी के अंदर कोई फर्ज, कोई समाज, कोई मुआशरा मुकरा क्यों होता है, उसके असबाब क्या है। तो वैसे तो बेशुमार असबाब है जिन असबाब की बुनियाद पर एक आदमी गीबत का शिकार होता है, लेकिन बुनियादी तौर पे जो असबाब होते हैं उनमें से दो एक का मैं तस्कर आपके सामने करता हूं। सबसे पहली चीज जो इंसान को गीबत करने पे आमादा करती है वो है हसद। और आप तारीख उठा करके देखें कि आसमान के अंदर सबसे पहला गुनाह जो हुआ है हसद की बुनियाद पर हुआ। किसने किया? इबलीस ने किया। इबलीस ने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की, सबसे पहला गुनाह, सबसे पहली नाफरमानी आसमान में जो हुई है वो हसद की बुनियाद पर हुई है। और जब अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया के अंदर भेज दिया, इंसानों से इस दुनिया को आबाद किया, इसलिए जमीन पर सबसे पहला गुनाह जो हुआ है वही हसद की बुनियाद पर हुआ है। काबिल ने हाबिल को कत्ल किया, वहां भी हसद ही था। और आप देखें पूरी तारीख उठा करके देखें कि यहूदियों ने सारी सदाकत, सारी सच्चाई उनके सामने वाजे की कि अल्लाह ताला एक नबी को भेजने वाला है, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये लोग नबी के बारे में ऐसे ही जानते हैं जैसा बाप अपने बेटे को जानता है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अगर अल्लाह ताला ये कहता कि बेटा बाप को भी जानता है तो भी बात पूरी थी, लेकिन बाप बेटे को जानता है उससे ज्यादा बलीज बाप बेटे को जानता है, क्योंकि एक बेटा अपने बाप को छोटे से नहीं देखा रहता है, लेकिन बाप अपने बच्चे को बचपन से देखे रहता है, उसके अंदर कोई पोशीदा ऐब है तो भी बाप जानता है। तो इस अंदाज से यहूदी लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते थे, लेकिन उसके बावजूद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इंकार किया, और ना ये की इंकार किया मुखासमत और इसी तरह से दुश्मनी कि ऐसी उन्होंने मिसाल पेश की कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे ज्यादा किस कौम का तज़किरा किया, यही कौम बनी इसराइल है। तो सबसे पहला सबब गीबत करने का हसद होता है। आदमी किसी की अच्छाई को देख नहीं पाता है, इस बुनियाद पर उसकी बुराई जान करता है। दूसरा सबब होता है दोस्तों की मुजालसत, दोस्तों की मजलिसें। और शायद ये बात यहां के लोगों को ज्यादा समझ में आएंगी। आज आप देखिए जहां पे मुस्लिम इलाके हैं, 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे, और कुछ लोग तो फजर के बाद पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते, फजर के बाद बिस्तर पे जाते हैं। आप तो सोच रहे जब इतनी लंबी महफिल बैठेगी तो ऐसी सूरत में क्या करेंगे। जाहिर सी बात है उनके मतलब का काम तो मजदूर टाइम पे हो सकता है, इनकी गीबत, उनकी बुराई, फला ऐसा था, फला के अंदर ये कमी है, फला के घर ऐसा मामला हुआ, ये सब मसाइल बुरी मुजालसत की बुनियाद से पैदा होते हैं। ये दूसरा बुनियादी सबब है गीबत करने का। और तीसरा बुनियादी सबब है कि इंसान अपनी तारीफ पसंद करता है। बसावकात इंसान ऐसा हो जाता है कि उसको अपनी अच्छाइयां नजर आती हैं, अपने मुकाबले में किसी को लाना गवारा नहीं करता। अब उसके सामने आप जाकर अगर किसी की तारीफ करें कि फला आदमी ऐसा है, फला आदमी अच्छा है, उसके अंदर जो कोटी है, ये भलाई है, तो जाहिर सी बात है वो जब पहले ही से अपने आप को अच्छा समझ बैठा है तो मौका पा
आते ही जिसकी आपने अच्छाई बयान की है उसकी बुराई बयान करना शुरू करेगा, उसकी गिबत करना शुरू करेगा। तो ये असासी और बुनियादी असबाब हैं जिन असबाब की बुनियाद पर आदमी गिबत करता है। पहली चीज हसद है, दूसरी चीज है बुरी मुजालसत, बुरी मजलिस, और तीसरी चीज है कि आदमी अपनी मदद सुनना चाहता है और अपने से दूसरों को नीचा दिखाना चाहता है, इस बुनियाद पे आदमी गीबत करता है। इसी तरह से आप देखें इसके जो नुकसान हैं, गीबत के जो नुकसान हैं, यह ऐसा पहलू है कि इसके ऊपर हमें सिद्धि और तवज्जो देने की जरूरत है। मैं इसके नुकसान को दो तरह से ध्यान करूंगा। पहला नुकसान जो इंफरादी है, जो आदमी गीबत की बीमारी के अंदर मुबतला है, इंफरादी तौर पर क्या नुकसान उठाता है, और दूसरा नुकसान इज्तिमाई सतह से होता है, माशरती सतह से। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इंफरादी तौर पर अगर कोई आदमी गीबत की बीमारी में मुबतला हुआ तो उसे क्या नुकसान उठाना पड़ेगा। सुनन नबी दाऊद की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उम्मुल मोमिनीन माई आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बैठी है। ये वो खातून है जो उम्मत की ज़ीरत और होशियार खातून है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम बीवियों में सबसे ज़हीन तर खातून है, और ख़वातीन के देश पर मसाइल इन्हीं के जरिए से मनकूल है। यहां तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब दौर खत्म हुआ, सहाबे किराम ने अल्लाह ने कय्यम अल-जौज़िया रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब एलान अल-मौक़िन के अंदर नकल करते हैं कि सहाबा में जब कोई मसला जब पेश होता था, सही मसला, तो सारे लोग लेकर के उम्मुल मोमिनीन माई आयशा के पास जाते थे और पर्दे के पीछे से जवाब देते थे। तो इतनी बड़ी खातून है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी है और उनकी जबान से एक जुमला निकला। वो जुमला क्या था, हसबुका बिसफिया कज़ा व कज़ा या रसूल अल्लाह। मुहद्दिसीन ने उसकी तशरीह की तानी कसीरा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में एक बीवी हजरत सफिया बिनते उबैद बिन अख्तर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उनका कज़ा हल्का था, छोटा था। तो मैं आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, अल्लाह के नबी, सफिया का पस्त कद होना आपके लिए मुबारक हो। आप तस्वीर कहें कि ऐसे कितने जुमले हम बोलते जाते हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तेवर देखा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लकद कुंती कलिमतन लौ मुज़जत बिमा इल्दारी लमगत उमी आयशा। अरे आयशा, तुमने इतनी कठिन बात कह दी है कि तुम्हारे इस एक जुमले को अगर समंदर के पानी में मिला दिया जाए तो पूरे समंदर के पानी को नमकीन और खारा बना दे। इतना संगीन होता है। इंफरादी जिंदगी में इंसान गीबत की संगीनी को महसूस करे। और उसके बाद आप देखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक मर्तबा मदीने के रास्ते से गुजर रहे थे, सही मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, मरा नबी कदरें फकाल इन हमारे यू अर्दबान हमारे यू अर्दबान की कभी अम्मा हजमा फकान लंबी रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के रास्ते से गुजर रहे थे। आपने देखा दो नई और ताजा खबरें थी, आपने फरमाया इन हमारे अफगवान, इन दोनों को आजाद दिया जा रहा है। इससे कोई यह दावा ना करे कि नबी को गैर का इल्म था, सिर्फ उन्हीं दो खबरों के बारे में आपने बताया। अगर आपको गैर का इल्म होता तो और खबरों के बारे में बता देते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन दो अफगवानों को आजाद हो रहा है, और आपने फरमाया वमा याद दबाने की कबीर, रोंगटे खड़े कर देने वाली रिवायत है। आपने फरमाया किसी बड़े मसले में इनको आजाद से दो चार नहीं किया जा रहा है। एक का जुर्म यह था, ला यस्तत्र मिन अल-बौल, पेशाब के छींटों से निकलता था। वह अमल आकर फकान यमशी बिन नमीमा, और बाद रिवायतों के अंदर आता यगताब नार, दूसरे आदमी का जुर्म यह है कि यह दुनिया के अंदर गीबत करता था। गीबत करने की बुनियाद पे कब्र के आजाब से आदमी को बेदार किया जा रहा है। यह सही मुस्लिम की सही तरीन रिवायत है। यह इंफरादी जिंदगी का नुकसान है। और आगे आप हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदाने आखिरत का रक्षा पीछा है। तो वो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस से मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है। आपने फरमाया अतदरून अमल मुफ्लिस, अरे सहाबा क्या तुम्हें मालूम है मुफ्लिस कौन है। सहाबा ने कहा कि अल मुफ्लिसु फीना मन ला दिरहमा लहू वला मता। मुफ्लिस वो आदमी है जिसके पास मालो दौलत ना हो, दुनिया की पूंजी ना हो। तो आप पर अल्लाह वसल्लम ने फरमाया नहीं, मुफ्लिस मेरे उम्मत के अंदर वो आदमी है जो कयामत के दिन रोजा लेकर के आएगा, नमाज लेकर के आएगा, ज़कात लेकर के आया होगा, लेकिन किसी को गाली दिया होगा, किसी के ऊपर जुल्म ढाया होगा, और किसी को के ताल्लुक से
नहीं होगी तो होगा क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसके साथ इतने ज्यादती की है इसकी नेकियां उठाकर उसको दे दी जाएंगे, और अगर नेकी खत्म हुई तो उसके गुनाह उठा करके इसको दे दिए जाएंगे। इसीलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद है अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह, वो कहते हैं कि अगर दुनिया में गीबत करना जायज होता तो मैं अपने वालिदैन की गीबत करता, अपनी मां की गीबत करता, क्योंकि मेरी मां इस लायक है कि कयामत के दिन मेरी नेकियां वो मेरी तरफ से पाए। इतना संगीन जुर्म है कि आदमी दुनिया में अगर एक दिन मजदूरी करता है और शाम को अगर उसकी मजदूरी ना दी जाए किसी दूसरे को दे दी जाए तो आप देखिए हंगामा होता हो जाएगा, लेकिन पूरी नेकियां इंसान को अगर इस रास्ते पे चला तो उठा करके दूसरों को दे दी जाएंगे, ये आखिरत में मुफलिसी का आलम होगा। और उसके बाद आगे आप देखें जो इंफिरादी नुकसान है, उनमें से एक नुकसान हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, सुनन अबी दाऊद की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लम्मा उरिजा भी मररतु बिकौमिन लहुम अज़फारुन मिन नहार, मुझे जब ले जाया गया आसमान में तो मेरा गुजर कराया गया तो मैंने देखा कुछ लोगों को ताबे के नाखून थे उनके पास, यख मुसून बिहा वुजूहहुम वसुदूरहुम, अपने चेहरे के गोश्त को अपने सीने के गोश्त को अपने ताबे के नाखून से नोच रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने पूछा मन हा उलाई या जिब्राइल, ऐ जिब्राइल ये कौन लोग हैं? तो जिब्राइल ने बताया हा उलाई याकुलूना लहुम अन्नार, ये वो लोग हैं जो लोगों के गोश्त खाते थे, वह कौन अपनी आराम नहीं और लोगों की इज्जतों के पीछे पड़ते थे। लोगों का गोश्त खाना कुरान ने ताबीर किया है वला यक्तबा लकुम बादा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा अखीह, गीबत खाना अपने मुर्दा भाई के गोश्त खाने से अल्लाह ताला ने ताबीर किया। और आप अगर पढ़ें तो पता चलेगा, अलीम ने नकल किया है, तमाम जो जानदार इंसान को छोड़िए हैवानों में जाइए तो वाहिद एक जानवर है कि अपने भाई का गोश्त दे दिया जाए तो खा लेगा, वो जानवर कौन सा है? वो कुत्ता है। यानी दिल वास्ता ऐसे आदमी को कुत्ते से दावे किया गया जो दूसरे भाई की गीबत करता है। इसी तरह से आप देखें जो इंफरादी नुकसान है उनमें से एक नुकसान जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही रिवायात के अंदर आता है कि आपने उसी मेराज का तज़किरा किया कि मैंने देखा कुछ लोगों को सड़े हुए बदबूदार गोश्त खा रहे हैं। पूछा गया तो पता चला कि ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर गीबत करते थे, अपने भाइयों की इज्जतों को नीलाम करने की कोशिश करते थे, ये इंफरादी नुकसान है। ये इतने नुकसान इंसान को गीबत से बाज आने के लिए काफी हैं, लेकिन उसके बाद भी आप इज्तिमाई नुकसान देखिए, इज्तिमाई नुकसान किस तरह है। फज़ल इब्ने अय्याज रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिस समाज और मुआशरे के अंदर गीबत की बीमारी पैदा होती है उस समाज और माशरे के अंदर मोहब्बत रुखसत हो जाती है। आप आजमा कर देखें, जिस समाज और माशरे के अंदर गीबत की बीमारी पैदा होती है वहां पे लोगों के दरमियान मोहब्बत नहीं होती, मोहब्बत का जज्बा खत्म हो जाता है, उल्फत मोहब्बत दूर दूर तक आपको नजर नहीं आएगी। ये पहला माशरे का नुकसान है। दूसरा नुकसान है कि जिस समाज और माशरे के अंदर गीबत का चलन आम हो जाए उस समाज के अंदर लोगों के दिलों के अंदर दुश्मनी पैदा हो जाती है, हसद की सिफत पैदा हो जाती है और मुनाफरत का माहौल नजर आता है, कोई किसी को अपना नहीं समझता है अगर गीबत का चलन आम हो जाए, यह माशरती नुकसान है। इसी बुनियाद पर आप देखें कबीरा गुनाहों में कुछ गुनाह ऐसे हैं जिसका असर समाज और माशरे पर पड़ता है तो शरीयत ने उसको और उसकी संगीनी को मजीद बयान किया है। कुछ ऐसे गुनाह आप देखेंगे जिन गुनाहों का ताल्लुक इंसान की जात से है और कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका ताल्लुक दूसरों से है, शरीयत ने उनकी संगीनी को ज्यादा बयान किया। इसीलिए हजरत सुफयान थौरी रहमतुल्लाह अलैह कहते थे कि कुछ इबादतें इंसान ऐसे कुछ काम ऐसे करता है जिनका ताल्लुक अल्लाह से होता है, अल्लाह से ताल्लुक रखने वाले 70 गुनाह लेकर अगर कोई आदमी अल्लाह की अदालत में हाजिर होता है तो यह मामला आसान है, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनका ताल्लुक बंदों से होता है, एक गुनाह फकत एक गुनाह अगर लेकर अल्लाह के पास पहुंचता है तो यह मामला बड़ा संगीन है। इसीलिए इस गीबत का ताल्लुक इंफरादी जिंदगी से लेकर के इज्तिमाई जिंदगी से है। इसी तरह से आप देखें गीबत की जब बात आती है तो यह बयान करना जरूरी होता है
कि कुछ जगहों पे गीबत करना जायज होता है और शरीयत के अंदर उसका सबूत मिलता है। वो चंद जगह क्या है? सबसे पहली जगह है कि अगर किसी शर को आप खत्म करना चाहते हैं तो आप गीबत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे समाज के अंदर एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता है, कोई नौजवान बच्चा नमाज नहीं पढ़ता है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि पूरे गांव में आप करेंगे बोलते हुए कितना आदमी नमाज नहीं पढ़ रहा। उस बच्चे का जिम्मेदार कौन है? कोई औरत नमाज नहीं पढ़ रही है, उसका शौहर, उसका बाप, जो उसका जिम्मेदार है, जिसके पास उसका इख्तियार है, आप उसको जाकर के बोल सकते हैं कि फला के अंदर यह ऐप पाया जा रहा है। ऐसे मौके से गीबत करना जायज है, पहली जगह। दूसरी जगह, अगर कोई आदमी मजलूम है, किसी के ऊपर जुल्म ढाया जा रहा है और समाज और माशरे के अंदर कोई आदमी है जो ऐसी ताकत रखता है कि अगर उसके पास हम जाकर के बयान करेंगे कि हम मजलूम है, फला आदमी हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है, तो वो दादरसी करेगा और जुल्म का खात्मा करेगा, तो अपनी मजलूमियत की दास्तान ऐसे लोगों के पास बयान करना जायज है। ये तीन अपनी गीबत है, लेकिन ये चीज जायज है। और तीसरी चीज है फतवा लेने के लिए। आप किसी आलिम के पास गए, मिसाल के तौर पे आपके बाप ने, आपके भाई ने, आपके समाज के किसी आदमी ने आपके साथ ज्यादती की है, तो आप किसी आलिम के पास फतवा लेने के लिए गए तो आप उसको हकीकत बयान करेंगे, घर के ये गीबत है, लेकिन ये जायज है। और आलिम का मामला तबीब की तरह से होता है, जब तक आप पूरी कैफियत उसके सामने बयान नहीं करेंगे तब तक सही मतलब आप उससे हासिल नहीं कर सकते, तो अहले इल्म ने यहां पे इजाजत दी है। इसी तरह से खैर खाही अगर मकसूद हो तो वहां पे गीबत करना जायज है, लेकिन खैर खाही का जो हमारे समाज में मकसद समझा जाता वो नहीं। जितने गीबत करने वाले हैं, अगर आप उनसे इंफरादी तौर पर जाकर पूछें, वो सबसे बड़े खैर खा आपके नजर आएंगे, हमने खैर खाही से किया है। और ये सेवा मुनाफिकीन की है कि वैजा अकील और हमला तो सीधे फिर आप तालुक नमान मुस्लिम हो कुरान कहता है। जब उनसे कहा जाता था कि फसाद मत पैदा करो तो कहते थे हम ही तो इतराह करने वाले हैं, हम ही इतराह करने वाले हैं। ये सेवा मुनाफिकीन का है। खैर खाही का मतलब क्या है? खैर खाही का मतलब यह है कि मिसाल के तौर पर किसी का रिश्ता हो रहा है और वह आपसे मशवरा करते हैं, तो आप अगर ये जानते हैं कि इस लड़की या इस लड़के का फला से रिश्ता होगा तो उसके अंदर ये खामी है, तो आप बयान कर सकते हैं, ये खैरखाही है। आप देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुहैन की रिवायत है, एक साहबिया थी जिनका नाम था फातिमा बिनते कैस, वो इज्जत गुजार रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके शौहर ने जब तलाक दिया, तलाक मुगल्लजा, तो आपने कहा जाओ फला जगह पर इज्जत गुजारो, इज्जत कंप्लीट होने के बाद मुझे बताओ। उस जमाने का दस्तूर भी था, अभी औरत इज्जत के अंदर है, निकाह के पैगाम आ जाते थे, और आज एक ऐसी मुसीबत भरी घड़ी के अंदर हम हैं कि आज कितनी ऐसी विधवाएं हैं जो बेसहारा खड़ी हैं और इसी तरह से उनका कोई परेशानी हाल नहीं है। तो बहरहाल बताना मकसद है कि फातिमा बिनते कैस ने इज्जत गुजारी, इज्जत गुजारने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचती है और कहती है अल्लाह के नबी खताबानी, मुझे दो लोगों ने पैगाम निकाह देगा, एक है मुआविया और एक है अबू जहल, मैं किससे निकाह करूं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अम्मा मुआविया फतौलो, मुआविया का मामला यह है कि ये गरीब आदमी है, इनके पास माल नहीं है, ला माल रहो, इनके पास माल नहीं है, इसलिए उनसे निकाह ना करो। और अबू जहल के बारे में कहा कि ये अपनी लाठी अपने कंधे से नहीं उतारते हैं। दो माना महादेश ने बयान किया, एक माना तो यह है कि यह अपनी बीवी को बहुत ज्यादा मारने वाले हैं, और दूसरा माना यह है कि इनका हमेशा क्या कहते हैं सफर का इरादा रहता है, हमेशा सफर में रहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा ऑप्शन पेश किया कि ओसामा से निकाह करो, और उसके बाद उन्होंने ओसामा से निकाह किया। और उसके बाद कहती हैं कि मेरा जो निकाह ओसामा से हुआ, औरतें मेरे ऊपर रश करती थी कि काश मेरा निकाह उनसे हुआ होता। तो यहां पर आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों के अंदर जो खामियां थी वहां पर बयान किया, और उसके बाद आपने तीसरा ऑप्शन पेश किया। दूसरी खैर खाही क्या है? आप हदीसें पढ़ते हैं, सुनते हैं, फला हदीस ज़ईफ है, फला हदीस मौजूद है, फला हदीस सही है। ये जो ज़ईफ हदीसें होती क्यों होती हैं? इसके दो सबब होते हैं। एक सबब तो होता है कि जो हदीसों की चैन है वो डिस्कनेक्ट हो जाए, और दूसरा रीजन जो मैं ध्यान करना चाहता हूं कि कोई रावी मजरूह होता है, कोई झूठा रावी है उस चैन के अंदर, कोई ऐसा रावी है जो काबिल एतबार नहीं है, तो उसकी खामियों को अगर न बयान किया गया होता तो ऐसी सूरत में आज ज़ईफ हदीसें भी हुज्जत बन जाती,
और गई हदीसों का सहारा लेकर ये जितने भी बिदाती और शिर्क को फैलाने वाले हैं सारे लोगों का सहारा वही गई हदीसें हैं। तो मजरू रावियों के ऊपर जय करना, उनके उलूम को बयान करना, उनकी खामियों को बयान करना, ये उनके साथ नहीं पूरी उम्मत के साथ खैर खाई है। तो इसको कहते हैं खैर खाई। इसी तरह से पांचवी जगह जहां पे ये बयान करना जायज है वो है तारुफ के लिए। मिसाल के तौर पे हम किसी आदमी का तारुफ आपके सामने पेश कर रहे हैं कि फला आदमी ऐसा आप पहचान नहीं पा रहे हैं। अब मिसाल के तौर पे उसका कद बड़ा है या उसका कद छोटा है, अगर हम ये बयान करें तो इसी सूरत में आप पहचान लेंगे। तो वहां पे मकसूद उसके आयत को बयान करना नहीं, मकसूद तारुफ होता है, पहचान कराना। तो ऐसे मौके से आदमी गीबत कर सकता है, जिसको गीबत आम इस्तेमाल में कहा जाता है। और आखिरी जगह है जो ऐलानिया फिस्क कर रहा हो। मिसाल के तौर पे हमारे समाज के अंदर एक आदमी बिदात आके फैला रहा है तो हम ऐलानिया तौर पे उसकी बिदात को खोल करके बयान करेंगे कि फला आदमी बिदाती है और उसके दीन को ना सीखो। तो यहां पे हम गीबत कर सकते हैं, जो हमारी इस्तेलाह के अंदर गीबत कहा जाता है, यहां पे जायज है। और अहले सुन्नत वल जमात के जो हमारे असनाफ हैं, जो उलमा हैं, उनकी किताबें भरी पड़ी हुई हैं, उनकी किताबें भरी पड़ी हुई हैं। यहां तक कि आप देखें इमाम अय्यूब अस्सक्लानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मौकिफ हैं, ये कहते हैं इनकी जिंदगी में, मैं इस मिसाल के तौर पर बयान कर रहा हूं, इनकी जिंदगी में एक आदमी की वफा थी। इनको बुलाया गया कि आओ उसको हुज्र दे दो। गए, चेहरे पर से चादर हटाई, बंद करके पीछे वापस लड़ने लगे। लोगों ने कहा वजह क्या है, तो उन्होंने कहा कि मैं आदमी को कुछ नहीं दे सकता। सही राय तो वो साहिब साहिबा बिदाते, मैंने इस आदमी को देखा पड़ा बिदाती के साथ चल रहा था, बिदाती की सोबत अख्तियार किया हुआ था। आज तो तालमेल और रवादारी के नाम से कितनी बिदातियों को हम साथ में रखते हैं। बिदाती से उतना बचना है जितना कि हम काफिर से नहीं बचते हैं, काफिरों से ज्यादा हम बिदातियों से बचेंगे, ये हमारे अलग का उसूल है। तो बहरहाल ये चंद जगह है जहां पर जायज है। अब आखिरी बात के तौर पर कि बचने के लिए हमें क्या करना है, अगर हम गीबत से बचना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पे बीमारियों की निशानदेही फरमाई वहां पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका इलाज भी बताया, और हदीसों के अंदर वो इलाज मौजूद है, हम बराबर सुनते रहते हैं। एक हदीस आप देखें सुनने तिरमिज़ी की है, हदीस के रावी हजरत उकबा बिन आमिर अल-जुहनी हैं, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मैं पहुंचा और पूछा मन नजात या रसूल अल्लाह, एक हदीस पर अगर हम अमल कर लें तो मेरे हिसाब से समाज के अंदर 70% मसाइल हल होंगे हमारे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया मन नजात या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी नजात किसमें है। उन्होंने यह भी पूछा दुनिया की नजात आखिरत की नजात, नजात किसमें है। तो आपने तीन बातें बयान फरमाई। पहली बात आपने फरमाया अम की कले का निशाना का, अपनी जबान को कंट्रोल में रखो, जबान को आप कंट्रोल में रखो आप बहुत सारी बुराइयों से बच जाएंगे। इसीलिए जो भी हदीस के अंदर है मन समाता नजा, जो चुप रहा वो नजात पा गया, जबान को कंट्रोल में रखना है। नंबर दो वली अभी चुका, आपका घर आपके लिए काफी है। खाली अवकाश में चाय की दुकानों से कट्टों पे बैठ करके टाइम पास करने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मुल मोमिनीन माया आयशा कहती हैं खाली वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में होते थे और अपनी बीवियों के काम काज में मदद करते थे। ये उसमें नबवी है, अगर हम इसको अपनाएं तो बहुत सारे मसाइल खत्म होंगे। और तीसरा आपने जो पैमाना बताया वह बेटी अला खतीअते, अपने गुनाहों के नदामत के आंसू बहाओ। अगर हमने किसी की गीबत कर ले और हमने गुनाह किया, एहसास हो गया, हमने नदामत का इजहार किया, तो आने वाले कल इंशाल्लाह इस तरह के गुनाहों से हम बचेंगे। तो ये तीन नुस्खा अगर आप अपना लें तो इंशाल्लाह जबान की जितनी भी हालातें हैं उन तमाम से इंशाल्लाह बच जाएंगे। दूसरे नंबर पर आप देखें हजरत मुहम्मद आशर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, आज इंसान दुनियावी एतबार से अपने आप को दूसरे से बेहतर बना रहा है। दीन के मामले में हमें अपने आप को दूसरों से बेहतर बनाना चाहिए। इसलिए हदीस के अंदर बताया गया कि आप दुनिया के मामले में अपने से नीचे शख्स को देखेंगे, आपके अंदर शुक्र किसी पर पैदा होगी जो आधा ईमान है, और दीन के मामले में अपने से ऊपर आदमी को देखेंगे। लोगों ने लाइमी की बुनियाद पर हर वजह से एक पैमाना बना दिया है, अपने से नीचे वाले को देखो नीचे नहीं, दीन दुनिया के मामले में अपने से नीचे वाले को देखेंगे और दीन के मामले में हमेशा अपने से ऊपर वालों को देखेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा हजरत अबू मूसा आशरी ने अय्युल मुस्लिमीन अफजल या रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी मुसलमानों में सबसे अफजल मुसलमान कौन है।
तो आपने क्या फरमाया, मन सलिमल मुस्लिमों मिन लिसानिही व यदिही, जिसकी जबान से जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान भाई महफूज रहे। सबसे पहले जबान ही का तज़किरा है और गीबत जबान ही से होती है, तो जबान से दूसरे लोगों को तकलीफ पहुंचाने से बचे, इंशाअल्लाह हम सबसे बेहतर मुसलमान बनेंगे। तीसरे नंबर पे हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नसीहत कहते थे, अलैकुम बिज़िक्रिल्लाह फइन्नहु शिफा, अल्लाह के जिक्र को लाजिम पकड़ो ये शिफा है, अल्लाह के जिक्र को लाजिम पकड़ो ये शिफा है। और उन्होंने कहा वल्याकुम ज़िक्रन्नास फइन्नहु दा, लोगों का तज़किरा करने से बचो क्योंकि ये बीमारी है। बीमारी भी बताया, ऐलान भी बताया। आदमी अगर खाली वक्त है तो अपनी जबान से कलिमात पढ़ता रहे, कितना मुफीद होगा उसके लिए। आप छोटे छोटे आप देखिए, सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुभानअल्लाह अल्अज़ीम, दो कलमे हैं सही बुखारी की आखिरी रिवायत, ये मीज़ान में सबसे भारी होंगे, अल्लाह ताला के नजदीक सबसे महबूब है और अदायगी के एतबार से आसान है। ऐसे बेशुमार अज़कार हैं, इंसान अगर अपने आप को पाबंद कर ले तो अल्लाह ताला खुद उसकी हिफाजत करेगा। नंबर तीन, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया कि मा यल्फिज़ु मिन क़ौल इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीब, कि इंसान जो भी लफ्ज बोलता है उसके पास मजबूत निगहबान होते हैं। किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून, किरामन कातिबीन लिखते हैं, तो इंसान ये ना समझे कि हम जो कुछ कर रहे हैं महफूज रहेंगे। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया सूरह काफ़, आज बहुत सारे लोगों ने पढ़ा होगा, जब अपना नाम आमाल देखेगा तो कहेगा माले हादिल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, ये कौन सी किताब हमारे सामने खोल दी गई जो दुनिया की तमाम छोटी बड़ी चीजों को महफूज किया है। तो इंसान इस आयत को हमेशा याद रखे कि जो भी जबान से जुमला निकलता है फरिश्ते उसको रिकॉर्ड करते हैं, और जो फरिश्ते वो फरिश्ते हैं कि कभी भी एक पल और एक लम्हे के लिए हमसे जुदा नहीं होते। हमारी बीवी जुदा हो सकती है, हमारे बच्चे जुदा हो सकते हैं, लेकिन ये फरिश्ते अपना काम हमेशा करते रहते हैं। इसी तरह से पांचवी चीज, अगर बचना चाहते हैं तो अपनी मसूलियत का एहसास कीजिए। मैंने जो आयत पढ़ी थी और उसी पर अपनी बात को खत्म करता हूं, इन्नस्समा वल्बसरा वल्फुआदा, अल्लाह ताला ने तीन चीजों का तज़किरा किया। सबसे पहले कान का तज़किरा किया, और कान का तज़किरा इसलिए किया कि इंसान जब पैदा होता है तो उसके तमाम पार्ट में सबसे पहले कान एक्टिव होता है। बच्चा अभी बोलता नहीं है लेकिन सुनता है, इसीलिए अल्लाह ताला ने सबसे पहले कान का तज़किरा किया। और आज आप देखिए गीबत करने वाले 20 लोग होंगे तो 25 लोग सुनने वाले आपको मिलेंगे, मजा आता है उनको। अब ये संगीनी जो अल्लाह ताला के यहां क़यामत के दिन जब पता चलेगी तो इंसान को एहसास होगा कि हमने कितना बड़ा जुर्म किया। तो सबसे पहले कान की इबादत करो, और सुनने वाले अगर गीबत सुनना बंद कर दे तो गीबत करने वालों की जुबान ऑटोमेटिक बंद होगी। तो कान जो अल्लाह ने दिया है, वल्बसरा जो निगाह दिया है, वल्फुआद जो अल्लाह ताला ने दिल दिया है, हर एक के मुताबिक पूछेगा। और ये आगा जो है, ये आगा आज हमारे हैं, हमारी हिफाजत करते हैं। अगर आदमी गिरा तो बदन को बचाने के लिए हाथ पहले पड़ता है ताकि बदन को बचाए, लेकिन कयामत के दिन अल्लाह मनक्तुम अला अफवाहिहिम वा तकल्लमना अयदीहिम वा तशहदु अर्जुलहुम, इंसान की जबान से मार अल्लाह ताला लगा देगा, उसके हाथ और उसके पैर और उसके आगा इंसान के खिलाफ कयामत के दिन अल्लाह की अदालत में गवाही देंगे। इसलिए मेरे भाइयों, ये बड़ा संगीन जुर्म है, इस जुर्म से हमें और आपको बचने की जरूरत है। और जब तक हम नहीं बचेंगे तो याद रखें अल्लाह का फरमान है, वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत अयदीकुम ज़हर अल-फसाद फिल बर्र वल-बहर बिमा कसबत अयदीन्नास, इस तरह से बड़े जराइम का इर्तिकाब करेंगे तो मुसीबतें हमें और अपने शिकंजे के अंदर दबोच दी जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ तुम्हारा करीम, हम तमाम लोगों को जितनी भी मुनकरात हैं, बुराइयां हैं, माशरती हों, इंफरादी हों, अल्लाह ताला तमाम बुराइयों से बिलखुसूस गीबत से अल्लाह ताला हम तमाम को रोकने की तौफीक अता फरमाए। और जो लोग इस तरह जाने अनजाने में इस तरह की गलती कर बैठते, अल्लाह ताला उन्हें तौबा और इस्तिगफार करने की तौफीक अता फरमाए। और हम तमाम को जब तक जिंदा रखे अल्लाह ताला दीन इस्लाम के ऊपर कायम रखे, इस्लामी तालीमात के अमल पैरा होकर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला जो हमें मौत से खात्मा बिल खैर फरमाए। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।